टाइगर यहाँ पे बैठे हुए और बस सारे ये घूम रहे हैं माशाल्लाह से। और आज थोड़ा धूप भी नहीं है। इस दरवाजे को इसने तोड़ दिया, ये देखें, ये तोड़ दिए और यहाँ से ये क्या हुई है, फरार हो गई है। ये ईंटें जो से ये बस इसके पपीज़ हमें कब मिलेंगे, हम इसकी पपीज़ के इंतज़ार में। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं फैसल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फैसल खान डेली व्लॉग्स। तो उम्मीद करता हूं आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे और खुश होंगे। तो आज का व्लॉग शुरू करते हैं। बस आज एक नए व्लॉग के साथ हाजिर हूँ। और ये देखे सारे केज हमने खोल लिए और सुफियान अभी ईंट यहाँ से उठा के यहाँ पे रख रहे हैं। मैंने कहा साइड पे रख दो, क्योंकि हमारी फीमेल जो सी है इसने रात को ये शेल्टर जो हमने ऊपर टाट बिछाए होते इसके ऊपर ईंटें रखी होती कि ये फिर घिरे ना और ठहरे रहे इनकी वजह से। तो इसने क्या किया, ये टाट जो है मुंह से खींच लिया और यहाँ पे फाड़ दिए। तो वो जो उनसे दो केज जिसके है ना, एक बंटू की केज के इसके अपने केज के, वो उसने फाड़ दिया, अंदर रखे हुए थे और उस पर बैठी हुई थी। हालांकि मैंने इसके अंदर गुटका भी रख के दिया था कि इसको गरमाइश मिले, लेकिन फिर इसने क्या किया, इसको फाड़ के अंदर रख दिए। और अभी हम इसलिए ईंट यहाँ पे गिरे होते तो मैंने कहा सुफियान को वहाँ पे रख दो। और भी बस सारे हम मेरे जो जितने भी पेट्स हैं अभी खाना खा रहे हैं। आज मैं इनकी अलग किस्म की फ़ीड लेके आई हूँ। रोज़ाना वो देता था जो इनकी फ़ीड थी जो मुर्गियों की होती है, लेकिन आज मैं मिक्स फ़ीड इनके लिए लेके आया हूँ। मैंने क्या खा लेंगे क्योंकि मिक्स फ़ीड थी, उससे ये जो बच्चे और फीमेल है ना, फीमेल फिर से मतलब कि अंडे उतारेगी और बच्चा जो है वो ग्रोथ इसकी जल्दी होगी, बड़ा होगा। और बंटू की भी, तो इसकी वजह से मैं दूसरी लेके आया हूँ। और दूसरी बात है कि हमारी जो फीमेल है बजीज की, वो मैं ले आया हूँ। कमेंट आप कर रहे थे कि फ़ीमेल ले आओ, बजीज की फ़ीमेल, तो मैं ले आया हूँ। मैंने आपसे कहा था थोड़ा टाइम सबर करो, अभी तो फीमेल लेके आए हूँ एक टाइगर की, वो लेके आया हूँ। तो वो लेके आ गया हूँ। सुफियान खान जल्दी ले आओ फीमेल, जल्दी ले आओ फीमेल का केज ले आओ जल्दी। टाइगर यहाँ पे बैठे हुए और बस सारे ये घूम रहे हैं माशाल्लाह से। और आज थोड़ा धूप भी नहीं है और आज बादल है सारे, ये देखिए आप आसमान पे। ले आए हो, ये है व्यूअर्स हमारी फीमेल बजीज की। कलर दूसरा है, इस कलर में बिल्कुल मिल नहीं रही थी। ये देखिए मैं आपको नज़दीक से दिखा दूँ, ये है फीमेल बजीज की, ये मेल है और ये फीमेल है। डोली भी साइड पे इसकी लगानी है यहाँ पे, और उस डोली में बैठेंगे फिर बच्चे देंगे। ऐसे तो बच्चे नहीं देंगे ना, बस डोली निकालेंगे। और सुफियान ने आज बच्चे भी लिए हैं, छोटे छोटे से बच्चे लिया, कुकेट के वाइट हीरा सफ़ेद है। कितने रुपए के? 30 रुपए के एक और दो, 50 के दो। हरामी हो बेटा, फिर तो बहुत सस्ते मिले यार। और बस ये फीमेल ले आया हूँ। मैंने क्या आपको दिखा दूँ, फीड बिगाड़ है दोनों मस्तियों में अपनी। देखें दोनों एक साथ जोड़ी भी बढ़ गई इतनी जल्दी। और हमारा जो मेल है ये जल्दी जल्दी जोड़ी बना लेते, क्योंकि इसको दो फीमेल हमने पहले भी छोड़ दी, इसने जोड़ी बना ली थी, लेकिन वो बेचारी एक्सपायर हो गई थी। और उसकी वजह से हमें इसको कुछ दिन अलग करना पड़ा। और ये अलग था और इसके लिए कुछ दिन मतलब कि इसके साथ फीमेल नहीं थी, तो आज ले आए हैं। और ये अभी अब इसकी भी जोड़ी बनी। अभी मैं आ गया हूँ, अभी मैं आ गया हूँ टाइगर की जगह में। और जो हमें फीमेल है मिनी जू का मतलब कि दूसरा जो सा जगह वो वहाँ पे आ गया हूँ। ये देखें यहाँ पे ये क्या है, हमारी फीमेल क्या करती है, यहाँ से आ जाती है। दीवार तो वो थोड़ी छोटी है और वो जो केज है वो भी थोड़ा छोटा है, तो वहाँ से आ जाती है और क्या करती है, यहाँ से आके ये जो दरवाज़ा है, इस दरवाजे को इसने तोड़ दिया। ये देखें, ये तोड़ दिए और यहाँ से ये क्या हुई है, फरार हो गई है। ईंटें जो से ये भी इसने गिरा दी और यहाँ से क्या हुई, फरार हो गई है, चली गई है बाहर चुकी है। शुक्र है मैं इसके पीछे फ़ौरन आया हूँ और मैंने जैसे इसको देखा ये निकली गई और मैं उस तरफ से आया हूँ और इसको पकड़ लिया। 2 दफ़ा ही ऐसे फरार हुई है, फिर मैं लेके फिर ये फरार हो गई, फिर मैं उधर से आया, फिर मैंने क्या कि इसको बांध दिया। सुफियान खान इसकी ये करतूतें हैं देखो। बस अभी क्या करने, आज या कल हमने इसको फुल सही करना है, यहाँ तक ईंटें लगानी है इसकी, यहाँ तक, क्योंकि ये फिर फरार ना हो सके, वापस जा ना सके। और बस और तो इनका ये जो जगह है ये बहुत ज़बरदस्त बन गई है माशाल्लाह से। और यहाँ पे खुले रहेंगे। और एक दूसरी चीज़ भी है वो आपको दिखा दूँ, ये जो सी दीवार है, ये दीवार इसको करना है हमने इतना ऊंचा, इसके बराबर करना है, हाँ इसके बराबर करना है ऐसे। और ये जो सा केज है ना इसको करना है इतना ऊंचा। और वो जो सा है ना ये गेट इसको भी करना है इतना ऊंचा। हाँ मैं करूँगा ना, ये तो उसका काम है ना जो सा वो करेगा।
ये जो उनसे लूहे वाला आता है और वो दरवाजे लगा के देते हैं व्यूअर्स, वो करेगा। ये जो उनसे इस पे तो इतनी मेहनत नहीं लगती है, तो ऐसे ठहरने का 3 मिनट 4 मिनट का काम है। यहाँ पे सीमेंट लगा के ईंट रख दो, यहाँ पे सीमेंट लगा के ईंट रख दो, ये तो मुझे आता है। वो नहीं आता जो उनसे, ये जो उनसे असल काम है ना इसका, ये ऊंचा करना। ये फिर आएगा वेयरिंग वाला, जो उनसे वेयरिंग करते हैं वो आएगा और वो हमें वेयरिंग करके देगा, ऊंची करके देगा और गेट भी सही मजबूत लगा के देगा, बिल्कुल पक्का काम करना है, क्योंकि ये दोनों फिर जा ना सके। ये देखे, ये है बहुत बड़ी शैतान, और वो है शैतान तो है लेकिन वो था शैतान था, अभी वो थोड़ा वो हो गया कि उसने कहा ये न्यू फीमेल आ गई, क्यों आई है यार, क्यों आई है, इसका बड़ा मूड ख़राब है। ये कहते क्यों आई है न्यू फीमेल, और मेरे से प्यार नहीं करता, लेकिन करता तो मैं दोनों से प्यार हूँ, लेकिन ये बस खफा होते हैं देखें आजकल, और इसलिए ये हमने ऊंचा करना है। और बस, और तो हमारी केजेस माशाल्लाह से सही हैं। और यहाँ पे हम अपनी फीमेल के पास थोड़ा आ जाएं। हमारी फीमेल ये है, इसका नाम वर्ष मैं रखूँगा इंशाल्लाह, अगले व्लॉग में मैं आपको बताऊँगा इसका क्या नाम रखें। इसका मैं नाम रखूँगा माशाल्लाह। इसका पेट वेट बड़ा तो हो गया, मुझे लगता है कोई बच्चे वच्चे तो नहीं अभी कहाँ पे यार, अभी 4 महीने लगेंगे, 3 महीने इसको, हाँ ऐसे लगेंगे बच्चे को। अभी आई है हमारे पास, और इसने इससे पहले बच्चे भी दिए हैं। हाँ, इसने इससे पहले बच्चे भी दिए हैं, और वो भी माशाल्लाह से इसके जैसे ख़तरनाक फेस वाले थे, मैंने देखे हैं खुद, पिक्चर मेरे पास है इस दिन जो उनसे इससे पहले पपीज़ दिए हैं, और वो भी मैंने देखे हैं। तो उसकी वजह से मैंने देखे, और फिर मुझे ये मिली, ऐसे तो मुझे ये नहीं मिलती। उसकी आंखें भी ऐसी थी, और मैंने कहा भाई आपके पास इसकी माँ जो उनसे वो है, उसने बोला हाँ है। मैंने कहा आप सेल करते हो, उसने बोला सेल करते हैं। फिर उससे मैंने बाद में रब्ता किया, फिर उससे मैंने ये लिया। ऐसे मैं बच्चा ले रहा था वो छोटा, तो मैंने कहा नहीं फिर बड़ी फीमेल ले लूँगा, बच्चे निकालेंगे। ये प्यार करती है, प्यार बहुत करती है। मैं इस तरफ आऊँगा, इस तरफ भी आ जाइए। छलांगे लगा रही है क्या? अगर इसको खोलेंगे तो मेरा भी ये लगेगा। तुम्हारा हेलक है, जब खोलेंगे फिर बंदी होती है, फिर तो नहीं आते ना। गोल्डन बफ के चिक को भी खोल दिए मैंने, क्या आपको दिखा दूं, काफ़ी दिनों से मैंने आपको दिखाया ही नहीं था। वजह ये है कि ये बेचारा अंदर होता है, सर्दी ज़्यादा लगती है, और अभी कुछ मौसम सही है तो मैंने इसको बाहर निकाली। मैंने क्या व्यूअर सब्सक्राइबर को दिखा दूं, क्योंकि ये आपने काफ़ी दिनों से नहीं देखता, और माशाल्लाह से ये बड़ा हो गया, पता नहीं चल रहा है, इसके बाल बड़े हो रहे हैं, इसकी कद बड़ी हो रही है, कद से ज़्यादा है, इसके बाल ज़्यादा बड़े हो रहे हैं। मेरे बच्चे सही गर्म है। तुम्हारे घर में किस में रखते हो बच्चों को? मैं टोकरी में रखता हूं। अच्छा, टोकरी में, फिर उसके ऊपर कुछ रखते हो? सर्दी कंबल रखते हो? अच्छा, इनमें गर्म पानी रहते हैं। अच्छा, कितने लिए? 5। और कितने बच्चे हुए? एक लिया, 5 लिए, एक लिया था और 4 लिए थे। हाँ, 5 हो गए। अच्छा, मतलब कि 5 लिए और 5 बच्चे, एक भी नहीं एक्सपायर हुआ? नहीं। अच्छा, फिर ठीक है। ये हमारे पास गोल्डन पफ के, इसकी दोस्ती उसके साथ लगा ले, मोटी मुर्गी की जो सा चिक है उसके साथ बिल्कुल आदि नहीं होता, वो भाग जाता है माँ के पास। ये बेचारा तो हमारे साथ अभी आदि है ना, इसको तो पाला हुआ छोटा, ये मेरे पास इसकी अभी तक पिक्चर है। जब मैं इसको लेके आया था पहला दिन था इसका। मोटी मुर्गी के चिक का नाम क्या रखें? गोनू बोनू मैंने रखे, गोनू बोनू सही है, गोनू बोनू सही है। कहाँ है टाइगर? तो ये है हमारा किंग। अच्छा, किंग रखते हैं, बस किंग रखते हैं उसका, और इसका नाम रख दें गोनू बोनू। गोनू बोनू, बंटू तो वो है, वो वाला हो। इसको अंदर रख दें डब्बे के अंदर, इसको बंद कर लें। शैतान बड़ा है। मिठू को तो मिठू है मैंने रखा हुआ, इसके बाल गंजे हो रहे हैं। अभी ये बिल्कुल मेरे साथ बात नहीं करके, ऐसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। जब ये इसकी मोड सही हुई होगा फिर आपको मैं इंशाल्लाह दिखाऊंगा सही। और ये आया हुआ इसके पास खुश, इनके पास आया हुआ कोई फीड भी तो
नहीं खा रहा, नहीं नहीं, खिड़की बंद है इनकी। जी हाँ बंद है, सही है सही है। बस इसकी वजह से बांधा हुआ है क्योंकि ये चली जाती है बाहर, बाहर चली जाती है वहाँ पे। और टाइगर जो है वो फिर मतलब कि अगर ये खुल जाती है तो टाइगर फिर थोड़ा ज़ोर लगाता है कि मुझे भी खोलो खोलो, फिर टाइगर इसी तरह से खुल जाएगा। बस करना पड़ेगा, फिर इनको खोलेंगे और फिर आपको बताएं। और फिर जिसका जो ज़ख़म है ये बिल्कुल सही हो गया, अभी थोड़ा रेड रेड है। ये क्या, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि इसके जो ज़ख़म है इसका सूख गया था ज़ख़म और उसने वो हटाया, अभी वो थोड़ा रेड रेड है, उनसे उसकी जिल्द है। बस इसके पपीज़ हमें कब मिलेंगे? हम इसकी पपीज़ के इंतज़ार में। इसका नाम व्यर्थ में क्या रखूँ? व्लॉग आज का बस यही था। व्लॉग को यहाँ पे एंड करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको व्लॉग पसंद आया होगा। अगर व्लॉग पसंद है तो व्लॉग को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब भी कर दें और अगर अच्छा लगा तो कमेंट कोई अच्छा सा कर दें। और बस हम अपना बजीज का जो सा एक हमारी फ़ीमेल थी बजीज की वो ले आए हैं। बस फीमेल हमारी अभी आ गई है। कमेंट मुझे ज़्यादा आ रहे थे कि एक फ़ीमेल ले आओ फैसल भाई, फ़ीमेल ले आओ फ़ीमेल। कुछ काफ़ी दिनों से उस टाइम मैं ये भी नहीं लेके आया था, हमारी जो सी टाइगर की फ़ीमेल थी ये भी नहीं लगी। ये कह रहे थे फीमेल ले, फीमेल, तो मैं फ़ीमेल ले आया हूँ। और बस व्लॉग को यहाँ पे एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।